गाड़ी वाले ने कोई देखो जो गाड़ी अभी हमें क्रॉस करेगी इसने फुल सफर जोड़ा हुआ था, लेकिन आज बाइक तो देखो 120 के स्पीड, लेकिन मेरा मीटर पे इतना फोकस ही नहीं था। ये बाकी है कि मोटरवे है तो यहाँ ज़्यादा ब्रेकिंग और इस चीज़ पर नहीं यूज कर सकते, ज़्यादा बोल सकते हो रोड को करना पड़ेगा, हल्की सी गलती भी बड़ा नुकसान क्लास। दोबारा से इस तरह लगाते हैं तो देखते हैं छोटा
आज अब ये नहीं समझ आ रहा कि यूटर केड़े ले पासे आता अब मेरे को पड़ेगा किधर को जाना है, फिर समझ आएगी कि क्या अगला। तब ये हम हाँ तो तरफ उड़ता हुआ यार आगे एकदम से चौकी आ गया और मेरी नंबर प्लेट नहीं लगेगी मुझे आते हुए तो नोटिस ना डालना, बाकी तो कोई मसला नहीं था। हमारा